हमारा सोयाबीन कबाब बन के रेडी है और देख सकते हो कितना टेम्पटिंग लग रहा है। तो सबसे पहले हमने जो है बॉईल कर लिया है अपने जो है सोया बड़ी को, और देख सकते हो ये कुछ ऐसे हो चुके हैं। उसके अंदर का पानी मैंने जो है प्रेस करके निकाल लिया है। ऐसे आप प्रेस करेंगे तो इसका हरा पानी निकल जाएगा। और अभी जो है हम इसको जो है मिक्सी ग्राइंडिंग में जो है थोड़ा सा फाइन चॉप करेंगे, ज़्यादा फाइन नहीं करेंगे। और जो है ऐसा करेंगे कि थोड़ा सा जो है मिक्स करने लायक हो और सॉफ्ट दिखे हल्का सा। तो इसको मैश करते हैं। ये है हमारा मिक्सी, और इसके अंदर अब हम जो है थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में जो है ऐड करेंगे अपने जो है सोया बड़ी इसको। और इसको देखो थोड़ा थोड़ा क्वांटिटी में जो है करना, वरना अगर आप ज़्यादा करोगे तो वही होगा कि अच्छी तरीके से क्रश नहीं होगा। तो हमने सोयाबीन्स को देखो ऐसे तो फाइनली देखो जो तो क्रश कर लिया है, और तो ऐसी ऐसी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए, तो दरदरा होना चाहिए, ज़्यादा जो है उसको पतला मत कर देना। तो इन सोया चंक्स के अंदर अब हम ऐड करेंगे अपनी जो है वेजिटेबल्स। हमने जो है कट किया है एक जो है मीडियम साइज़ का जो है अनियन, ये हम इसमें ऐड करेंगे। और ये हमारी ग्रीन चिली। नेक्स्ट हम ऐड कर रहे हैं अपना जो था जिंजर गार्लिक पेस्ट, 1 टेबलस्पून के आसपास। ऐड कर रहे हैं जो था कश्मीरी लाल मिर्च, हाफ टेबल स्पून सॉल्ट, हाफ टेबल स्पून इसमें ऐड कर रहे हैं जो था क्यूमन पाउडर, हाफ टेबल स्पून ऐड किया है हमने गरम मसाला, हाफ टेबल स्पून हम ऐड कर रहे हैं इसमें जो है चिकन 65 वाला मसाला। तो अब हम जो है सभी चीज़ों को जो है मिक्स करेंगे। जो तो कश्मीरी लाल मिर्च डालने से ये होता है ना कि इसमें थोड़ा सा कलर आ जाता है, और जो चिकन 65 वाला मसाला है ना उसको ऐड करने से ना इसमें टेस्ट और जो है एक एरोमा डेवलप हो जाता है, क्योंकि एक तरीके से मसाले ऐड्स होते हैं। तो आपको बनाना नहीं पड़ेगा मसाला, आप मार्केट से भी ले सकते हो। ये चिंग्स कंपनी का था चिकन 65 वाला मसाला, और इसमें आप जो है क्यूमन पाउडर ऐड किया, उससे भी काफ़ी अच्छा एरोमा आएगा अभी। और देख सकते हो हमारा जो है सोया कबाब देख सकते हो कितना दरदरा बन के रेडी हुआ और कितना टेस्टी बन रहा है। नेक्स्ट हम ऐड करेंगे कॉर्नफ्लोवर। तो 1 चम्मच के आसपास, या फिर आप जो है 1 चम्मच और आधा चम्मच के आसपास या कॉर्नफ्लोर ऐड कर सकते हो। कॉर्नफ्लोवर जो है हेल्प करेगा बाइंडिंग करने के लिए। अब हम जो है इसको मिक्स करेंगे, तो उसको ध्यान से मिक्स करना, क्योंकि अगर देखो कॉर्नफ्लोर ज़्यादा डाल दोगे तो होगा ये कि आपका जो ये सोयाबीन है, क्योंकि ये भी ज़्यादा पानी नहीं है, और अगर जो है ज़्यादा डाल दोगे तो होगा ये कि बहुत टाइट बन जाएगा और अच्छा भी नहीं लगेगा, क्योंकि कॉर्नफ्लोर का जो टेस्ट होता है थोड़ा सा बिटर टेस्ट का होता है, और ये अच्छा भी नहीं लगता इतना, है ना। तो ध्यान से डालना। मैंने जो है 1 चम्मच और आधे चम्मच के आसपास डाला है। अगर आप बाद में अगर आपको नीड पड़े तो आप और भी डाल सकते हो, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग अगर मैं एक बॉल बनाता हूँ इसकी अभी, और तो पता लग जाएगा कि मेरा कॉर्नफ्लोवर ठीक डला है कि नहीं। देख सकते हो जैसे मैंने बॉल बनाई है, और इसको डालने के बाद अगर मैं इसको फ्लैट करूँ, देख सकते हो मेरी बॉल ना अलग हो रही है, मैं इसको उछाल के दिख रहा हूँ, नहीं मेरा अलग नहीं हो रहा, तो मतलब ठीक बना है। अभी मेरे को और इसको मिक्स करने की ज़रूरत है। देन इसको जो है मिक्स करते हैं, और आप जो है हम जो है इसको बनाने का प्रोसेस स्टार्ट करेंगे। आप इसको जो है एयर फ्रायर भी कर सकते हो, या फिर आप इसको जो है ऑयल में भी फ्राई कर सकते हो, ये आपकी चॉइस के ऊपर है। तो अभी हम इसमें थोड़ा सा होता है रिफाइंड ऑयल, या फिर आप जो है ऑलिव ऑयल का भी यूज़ कर सकते हो। थोड़ा सा यूज़ करना है, अप्रॉक्स होता है 1 टेबल स्पून के आसपास, इतना ही बस काफ़ी रहेगा। ताकि जो है हेल्प करेगा जो है हमारे सोयाबीन और जो है कॉर्नफ्लोर को जो है आपस में जो है बाइंडिंग करने के लिए काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बॉन्ड प्रोवाइड करेगा। और देख सकते हो अब जो है हमारा जो है कबाब बनने के लिए रेडी है। तो हम जो है अपने कबाब को देखो छोटी छोटी जो बॉल्स प्रिपेयर कर लेंगे, और जैसे तो कुछ ऐसी होनी चाहिए, ज़्यादा बड़ी भी नहीं ना जो छोटी, और कुछ ऐसी होनी चाहिए कि आपके हाथों में वो जो देखो ऐसे जो डांस कर सके, और देखो फूटे भी ना। और परफेक्टली देखो ऐसे तो बनी हुई है, और देखो फूट भी रही है मेरे हाथ में, है ना। तो ऐसे बनने के बाद हम जो है इसको यहाँ पर रख देंगे, और उसके बाद अब हम चलते हैं बनाने के प्रोसेस पे। तो अभी हमने जो है अपना पैन रख दिया है, और इसको हीट होने देंगे थोड़ी देर के लिए। आप इसको जो है ऑयल या फिर जो है ऑलिव ऑयल या फिर बटर के अंदर, दोनों के अंदर बना सकते हो। तो मैं इसको जो है थोड़ा बटर के अंदर बनाऊंगा, और इसके जो है मस्टर्ड ऑयल के अंदर बना के दिखाऊंगा कि कैसा बनता है। तो हमारा पैन जो तक गर्म हो चुका है, और हम इसको थोड़ा सा बटर ऐड करेंगे, और थोड़ा सा तो नहीं, ज़्यादा ही क्वांटिटी है। और अब इसको रख देते हैं यहाँ पर, और ये है हमारा कबाब, इसको यहाँ रखेंगे, ये हमारा यहाँ पर, और ये हमारा यहाँ पर। और इसको तो हल्के हाथों से हमको प्रेस करना है, ज़्यादा जो है रफली प्रेस नहीं करना, हल्के हाथों से। दैट्स इट। अगर आप ज़्यादा इसको रफ कर दोगे तो ये टूट भी सकता है ना, तो फिर पूरा हलवा हलवा हो जाएगा। दैट्स इट, इनफ है। और उसके बाद ये खुद अपने आप बाइंड हो जाएगा। हाँ, हम इसको थोड़ा सा हिलाएंगे ताकि बटर जो है, क्योंकि बटर जलता बहुत जल्दी है, तो इस वजह से हम फ्लेम थोड़ा सा हाई रखेंगे।
और इसको देखो एक साइड से पक गया ना थोड़ा सा, अभी हमने रखा ही था जस्ट, तो इसको थोड़ा सा फ्लिप कर देंगे। देख सकते हो कितना सुनहरा कलर आ चुका है अभी थोड़ी सी देर में। बटर से यही काम होता है, बटर से क्या होता है ना, काफ़ी अच्छा टेस्ट भी आता है और एरोमा भी काफ़ी अच्छा आता है। अब हम इसको थोड़ा सा बटर और ऐड करेंगे, यहाँ पर लगा देंगे, यहाँ पर लगा देंगे, यहाँ पर लगा देंगे, यहाँ पर। अब इसको थोड़ा सा चला देंगे। आप इसको तो रोटी या फिर जो होता है रुमाली रोटी के साथ भी सर्व कर सकते हो, काफ़ी अच्छा टेस्ट करता है ये। ओ, कितनी बढ़िया तरीके से तो कुक हो जाए ये। और ऐसे कुक करते रहना हमको, फ्लिप करते करते। ओ भाई साहब, मतलब मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था ये, मैंने जो है पहले टाइम ही ट्राई कर रहा हूँ और ये पहले टाइम में जो है इतना परफेक्ट बना है। और मेरे को तो बिलीव नहीं हो रहा कि मैंने जो है पहले टाइम में इतना परफेक्ट बनाया है। जितनी देर में कुक होता है उतनी देर में हम जो है अपने जो है मिंट सॉस प्रिपेयर कर लेते हैं। अब आपको खाने के लिए हम लोग प्रिपेयर करेंगे मिंट सॉस। इसके लिए हमको जो है बेस में चाहिए होगा दही। आप जो है अमूल मस्ती वाला दही जो है यूज़ कर सकते हो। और हमने देखो थोड़ी सी दही ले ली है, और हमको ज़्यादा दही नहीं लेनी है, थोड़ी दही लेनी है। मेरे पास जो है अभी जो है धनिया मिर्ची नहीं थी, तो मैंने देखो ये किसान की जो है ग्रीन चटनी आती है, इसको भी आप यूज़ कर सकते हो, थोड़ा सा ही लेना है। और बस दैट्स इट, इतना इनफ रहेगा। और अब हम जो है इसको मिक्स करेंगे। इसको मिक्स करते करते मैं आपको बताता हूँ इसमें क्या क्या आपको ऐड करना है। और देख सकते हो इसमें देखो लम्स भी दिख रहे हैं ना, इसके लम्स में तोड़ता हूँ अभी, क्योंकि क्या है दही में क्या है ना, छोटे छोटे देखो ऐसे पार्टिकल्स होते हैं, देखो ऐसे छोटे छोटे पार्टिकल्स होते हैं, और इसको हमको ख़त्म करना ज़रूरी है, वरना चटनी हमारी इतनी अच्छी परफेक्ट दिखेगी नहीं। तो अब इसमें क्या करेंगे, जो हमारा विस्कर है, विस्कर का यूज़ करेंगे। अगर आपके पास ये वाला विस्कर है तो इसका भी यूज़ कर सकते हो, वरना अगर आपके पास ये वाला है तो ये वाले का भी यूज़ कर सकते हो। लेकिन तो हमारी दही है तो इसको भी हम जो होता है दूसरे वाला यूज़ करेंगे। जैसे तो ये हमारी दही है और इसके अंदर को थोड़े थोड़े लम्स दिख रहे हैं ना, हमको देखो इसी को तो ख़त्म करना है। और अभी देखो इसके ऑलमोस्ट देखो सारे में लम्स ख़त्म कर दिए। अगर आपको नीड पड़े तो थोड़ी सी आप जो है ग्रीन चटनी भी इसमें ऐड कर सकते हो। अगर आपके पास ये वाली चटनी नहीं है ना, तो आप घर पे ही बना सकते हो। आप जो है धनिया लो, मिर्ची लो और थोड़ा सा पानी लो, और जो थोड़ी सी बर्फ़ लो। अगर बर्फ़ नहीं है तो कोई बात नहीं, अगर आप पानी भी डायरेक्ट यूज़ कर सकते हो, और थोड़ा सा लहसुन ले लो, बस दैट्स इट, हो गया आपकी ग्रीन चटनी बन गई। आप उसको जो है पेस्ट बनाओ थोड़ा सा, और थोड़ा सा नमक ऐड कर दो उसमें, और आप उसको दरदरा ही पीस सकते हो, या फिर आपको जैसा चाहिए आप उसको फाइनली पेस्ट कर सकते हो। देन उसके बाद थोड़ा सा मिक्स करेंगे। अब हम जो है इसमें ऐड करेंगे अपना जो है सेंधा नमक। आपके पास देखो रॉक सॉल्ट अलग होता है, एक सेंधा नमक अलग होता है। जो फास्ट में खाते हैं वो होता है सेंधा नमक, और सेंधा नमक ही आपको डालना है इसके अंदर। सेंधा नमक आपको ईजिली मार्केट में मिल जाएगा। और थोड़ा सा हम ऐड करेंगे इसमें जो होता है चाट मसाला, चुटकी भर के आसपास हम लोग इसमें ऐड करेंगे ये चाट मसाला। देन अब जो है हम सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे, और जो है हमारी जो है चटनी बन के रेडी हो जाएगी। आप इसमें पानी भी ऐड कर सकते हो, अगर आपको थिक चाहिए तो आप इसमें पानी ऐड मत करो, अगर आपको थिक नहीं चाहिए और जो है थोड़ी सी पानी वाली चाहिए, और ताकि आप सभी लोगों में बांट सबको, ज़्यादा लोग हैं तो। और इस तरह हमारी कुछ जो है ऐसी बनी है, मैं आपको चम्मच से दिखाता हूँ। देख सकते हो हमारी जो है चटनी कुछ तो ऐसी बन के रेडी हुई है, और आप इसको टेस्ट कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग, साइज बैलेंस कर सकते हो, नमक चाट मसाला वो अकॉर्डिंग दे सकते हो। हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, तो हमने इसमें जो है थोड़ा सा पानी ऐड कर रहे हैं, दैट्स इट। और अब हम जो है इसको मिक्स करेंगे, टेस्ट करते हैं इसको कैसी है। मस्त बनी है काफ़ी। और इसके अंदर आप ठंडा पानी ऐड करोगे या फिर बर्फ़ ऐड करोगे तो और टेस्ट एनहांस हो जाएगा। ये हमारा एक कबाब, ये हमारा दूसरा कबाब, ये हमारा तीसरा कबाब। तो ये हमारा सोयाबीन कबाब बन के रेडी है, और देख सकते हो कितना टेम्पटिंग लग रहा है। ओ भाई साहब, विच होता है अनियन और जो होता है मिंट की चटनी। देखो ये है हमारे जो है मिंट की चटनी, और ये है हमारा जो है कबाब। इसको थोड़ा सा डिप करेंगे चटनी के साथ, और जो है थोड़े से अनियंस। हम्म, मस्त है भाई, मस्त एकदम। एक बार डेफिनेटली ट्राई करना, काफ़ी मस्त रहेगा। हाई प्रोटीन भी है और टेस्टी भी है और हेल्दी भी है, एक बार डेफिनेटली जरूर ट्राई करना। नेक्स्ट तो काफ़ी अच्छा लगा, मैं इसको होता है 9.5 आउट ऑफ 10 दूंगा।
ऑल ओवर टेस्टी है, हेल्दी है और जो होता है ज़्यादा कुछ मसाला वसाला नहीं लग रहा है। सिंपल इंग्रेडिएंट है, हर किसी के घर में होते हैं और आप बना सकते हो। थैंक्स फॉर वॉचिंग, एंजॉय द वीडियो, लाइक कर दो, शेयर कर दो, सब्सक्राइब कर दो।